हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है न्यू ब्लॉग में, मयन मुकेश ब्लॉग में। आज चलिए मैं थोड़ा खस्सी का तोल भाव कर लेता हूं। देखा मैं पहुंच गया आपका झकड़िया स्ट्रीट, कोलकाता का झकड़िया स्ट्रीट बकरी मार्केट। यह देखिए एक से एक खस्सी आपको देखने के लिए मिलेंगे। देखिए थोड़ा मैंने सोचा ज़रा थोड़ा सा आपके सामने ब्लॉग बना लूँ कि खस्सी का क्या क्या दाम है। यह देखिए ये सब जो आप ले जा रहे हैं सब 30,000 रुपये। इस खस्सी का मैंने पूछा तो बोला 40,000 रुपया। देखिए इसका बोला 20,000 रुपया पर पीस, 20,000 रुपया। देखिए कितने सारे भीड़ लगी हो। रात के करीब 11 बज रहे हैं अभी, है ना। मैं चला थोड़ा झकड़िया स्ट्रीट। यह देखिए मैंने इस खस्सी का मैंने दाम पूछा था, देखा इसका 40,000 रुपया बताया। ये देखिए कितना गबरू जवान है एकदम। कैसा लगा मेरा मजाक? सुंदर बकरी है खस्सी, खस्सी। यह देखिए इसका क्या है, एकदम चिकना पाठा है एकदम। ये सब व्यापारी लोग सब मुर्शिदाबाद से आते हैं और इसको घर में पाला हुआ सब खस्सी है। यह देखिए सब 4-5 लेकर हम मुर्शिदाबाद से आते हैं। सब खस्सी पालन सब करते हैं। जी हाँ, देखिए ये ब्लैक कलर का है। इसका दाम यह देखिए 2 ठो है, ब्राउन और सादा वाइट। इसका 80,000 रुपया बताया। मैंने पूछा तो 80,000 रुपया। ये छोटा यह देखिए पूरा बकरी मार्केट, बकरी हाट बोलते हैं इसको। ये कुछ दिनों के लगता है, फिर अपने अपने घर चले जाते हैं। यह देखिए इतने अच्छे बकरी है। यह देखिए सब, यह देखिए वाइट कलर का है, एकदम चितकावर है। यह देखिए खरीदार अपने अपने पसंद से ले रहे हैं। जी हाँ, मेरे को खरीदना नहीं था मैं ऐसे ही थोड़ा ब्लॉग बनाने का मूड किया आपके सामने सब लाने के लिए, तब मैंने चला थोड़ा ब्लॉग बना लेता हूँ। यह देखिए सब खरीदार लोग लगा हुआ है। यह देखिए खटिया बिछा कर सब, यह देखिए सब भैया लोग बैठे हुए हैं। देखिए मोबाइल टिप रहे, खटिया बिछा कर बैठे हुए। देखिए पूरा खस्सी का बाजार लगा हुआ है यह देखिए पेट्रोल लोग अपना दाना पानी खा रहे हैं। हाँ, यह देखिए कितने सारे पाठ है खस्सी। कुछ खस्सी भी है, बकरी भी है, कुछ क्या बोलता है भेड़, तुम्बा। यह देखिए के सामने देखिए दुम्बा इसको बोलते हैं, दुम्बा। इसका मैंने दाम रेट नहीं किया है, मेरे को अच्छा नहीं लगा, इसलिए दुम्बा का मैंने रेट नहीं किया। देखिए सब खरीदार लोग खरीदने के लिए आ रहे हैं, व्यापारी लोग लाए हैं। सब मुर्शिदाबाद का व्यापारी लोग हैं, मुर्शिदाबाद से खस्सी पालन होता है। यह देखिए 2 ठो, इसका 1 लाख रुपया बताया मैंने। कुछ खरीदार पूछ रहे, मैंने सुना 1 लाख रुपया, बोला 1 पैसा कम नहीं होगा। बाप रे बाप। यह देखिए दुम्बा लोग सब, दुम्बा कोई खरीद नहीं रहा था, दुम्बा लोग लाकर सब बैठा हुआ। दुम्बा का बाजार नहीं इस बार, शायद 11 बज चुका है, लेकिन इस बार उतना भीड़ भाड़, हर साल बहुत ज़्यादा काफ़ी भीड़ रहता है, लेकिन इस बार भीड़ नहीं, क्योंकि 2 दिन बचा हो शायद, इसकी वजह से